बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको एक नई टेक्निक के बारे में बताऊंगा। जो अक्सर आप स्टैंड ऊपर उठाना भूल जाते हैं, तो जिसकी बिना पर बहुत से एक्सीडेंट होते हैं। ये वाला स्टैंड अपना स्टार्ट करके आप ऐसे चले जाते हैं और स्टैंड को ऊपर नहीं उठाते, जिसकी वजह से बहुत से एक्सीडेंट हुए हैं, बहुत नुकसान हुए हैं। ठीक है, फुटपाथ पे लग जाते हैं। तो हमने एक नई टेक्निक निकाली है। इसको एक चीज नई लगाएंगे तो स्टैंड नीचे होगा ना, बाइक स्टार्ट नहीं होगा। जब तक आप स्टैंड ऊपर करेंगे, ऐसे ऊपर करेंगे, फिर बाइक स्टार्ट होगा, वरना बाइक स्टार्ट नहीं होगा। तो वीडियो आपने एंड देखनी है। वीडियो को देखने से पहले मेरे चैनल से सब्सक्राइब करें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच रहे, उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये स्टैंड स्विच आपको मिल जाएगा हर स्पेयर पर दुकान से। और क्रॉनली फान का लेना है, वो जो अच्छा हो, पानी अंदर जाए फिर भी ख़राब ना हो। ठीक है, हम डालने लगे हैं। पहले अपने एक नट वेल्डिंग करना है, जो 13 नंबर का होगा। 13 नंबर का वेल्डिंग करेंगे ना, आराम से होगा, इसके अंदर लग जाएगा, तंग नहीं होगा, टाइट जाएगा नहीं। ठीक है, इसका बहुत खतरा होता है। अक्सर हम स्टैंड ऊपर उठाना भूल जाते हैं और फुटपाथ के नीचे मोड़ते हुए हमारा एक्सीडेंट हो जाता है और ख़तरनाक ये काम हो सकता है। ये बहुत अच्छा हल है। ये टापा का खोल के पलीसर कर देना है यूनिट की तरफ से। अभी हम टापा फिट कर रहे हैं। टापा फिट करके पल्ली साइड का टापा खोल लेंगे, दूसरी साइड का। ये हमने खोल लिया है। और यूनिट के जो हम 24 की तार होती है, 24 की, उस साइड की तार लगाएंगे। उस साइड की तार लगा के एक 24 की तार में लगेंगे, ब्लैक और वाइट की तार में, और दूसरी तार अर्थ में लगाएंगे। ये हमें लगा देनी है और एक अर्थ में लगा देनी है। एक बाडी में लगा दें, कोई मसला नहीं, जिधर मर्जी लगा दें उससे एक तार को। ऐसे ऊपर करके अभी ये चेक करेंगे स्टैंड नीचे है, बाइक स्टार्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा। अभी चेक करते हैं। ये अभी स्टार्ट नहीं हो रहा। ये ऊपर करेंगे फिर बाइक स्टार्ट होगा। बाइक स्टार्ट हो गया। अब इसको नीचे करने लगे और बाइक बंद हो जाएगा। अब नीचे करेंगे, बाइक बंद हो जाएगा। ये बाइक बंद हो गया। अब